हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि अपना पीसी अपने घर पर खुद कैसे असेंबल कर सकते हैं। पूरा इसका कंपोनेंट मंगाकर खुद असेंबल कैसे आप लोग कर सकते हैं, इसी को आज इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा तो ही समझ में आप लोग को आएगा किस प्रकार आप अपना पीसी को असेंबल कर सकते हैं। न्यू कैबिनेट लेते हैं तो किस प्रकार से उसका भी चेंजिंग कर सकते हैं। न्यू कैबिनेट में अपना जो असेंबल पीसी है उसको किस प्रकार से फिट कर सकते हैं, पूरा डिटेल से मैं बताने वाला हूं। तो देख सकते हैं, फिलहाल पहले से ही मैं अपना प्रोसेसर इसमें फिट कर दिया हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, आप लोग को बताने वाला हूँ। तो ये देख सकते हैं जो मैं भी मदरबोर्ड लिया हूँ। तो मदरबोर्ड आप लोग को प्रोसेसर के अनुसार मदरबोर्ड लिया जाता है। तो जो मैं प्रोसेसर लिया हूँ कोर i3 लिया हूँ। कोर i3 का 3rd जनरेशन मेरा ये है प्रोसेसर। कोर i3 को सपोर्ट करता है मदरबोर्ड। H61 करता है, तो मैं फॉक्सिन का H61 मदरबोर्ड लिया हूँ जिसमें मैं अपना कोर i3 का प्रोसेसर फिट किया हूँ। उसके साथ मैं देखिए 2 कंपनी का रैम लिया हूँ जिसका MH है आप लोग का है। मैं DDR3 का लिया हूँ 4 GB, ये डैची कंपनी का है। DDR3 में 1600 mAh का लिया हूँ AB रैम। मैं 2 रैम स्लॉट लिया हूँ और मैं HP का SATA ड्राइव में SSD लिया हूँ, जो मुझे इसका प्राइस 1900 रुपया पड़ा है। मेरा SMPS रहा पावर सप्लाई, और ये मेरा कैबिनेट रहा। कैबिनेट का प्राइस आप लोग को 1200 से 1300 रुपया पड़ सकता है। और एक मैं जियोनिक्स का 500 GB SATA हार्ड ड्राइव लिया है जिसका गारंटी आप लोग को 2 ईयर पड़ा। ये आप लोग को प्राइस 1200 से 1300 रुपये में मिल जाता है। और इसकी प्रोसेसर की बात की जाए तो आप लोग को प्रोसेसर 1700 से 1800 रुपयों के बीच आप लोग को कोर i3 का 3rd जनरेशन मिल सकता है। इसे आप लोग को मार्केटिंग के अनुसार पड़ सकता है। और मदरबोर्ड का मुझे 3500 रुपया पड़ा। और ये रैम का मुझे 1200 रुपया एक सेट का पड़ा। 1200 इसका और 1200 इसका, 2 रैम का, यानी 2400 रुपया में मुझे 8 GB रैम मिल चुका है DDR3 का। तो कंपनी पर डिपेंड करता है, जिस प्रकार से आप कंपनी का रैम लेते हो उस प्रकार से आपका प्राइस पड़ता है। तो कुछ इस प्रकार से मैं इसे आप असेंबल करने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सारा कंपोनेंट को असेंबल करते हैं। तो चलिए मैं इसे लगा ले रहा हूं। तो कुछ इस प्रकार से इसे मुझे लगाना होगा। ये आपका कैबिनेट के साथ ही आता है। कुछ इस प्रकार से इसे लगाया जाता है। तो इसे आप प्रेस करके आप लोग लगा सकते हैं अच्छी तरह से। यह कैबिनेट में फिट हो जाता है। ये मैं इसमें आप कैबिनेट में अपना मदरबोर्ड को फिट कर ले रहा हूँ। चलिए मैं पावर सप्लाई को इसमें फिट कर रहा हूँ। ये मेरा फॉक्सिन कंपनी का पावर सप्लाई है SMPS। तो चलिए कुछ इस प्रकार से इसे फिट कर देता हूँ मैं। तो चलिए मैं अपना रैम इसमें फिट कर ले रहा हूँ अब। तो मेरा 2 रैम रहा, 2 स्लॉट। तो रैम का आप कटिंग देख लीजिएगा, ये साइड कटिंग है तो कटिंग के अनुसार यहाँ कटिंग दिया रहता है। तो इसी प्रकार से आप लोग लगा सकते हैं रैम को, कुछ इस प्रकार से। और थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए, देख सकते हैं प्रेस करने पर ऑटोमेटिकली लॉक लग जाता है। दूसरा रैम को सेम वैसे ही लगाना आप लोग को, कट देखकर। तो
तो इस प्रकार से इसे भी प्रेस कर देना। देख सकते हैं लॉक दोनों फिट हो चुका है बिल्कुल अच्छी तरह से। अब मुझे पावर सप्लाई देना है मदरबोर्ड को। तो देख सकते हैं एसएमपीएस से मैं पावर सप्लाई इसमें देने वाला हूँ। तो देख सकते हैं इसका पावर है, इस प्रकार से इसमें कर देना फिट। और एक ये रहा, इसका देख सकते हैं यहाँ पर स्लॉट दिया हुआ कुछ इस प्रकार से ये लग गया। ये दोनों फिट हो चुका है। तो ये हो चुका। अब ये रह गया मुझे हार्ड ड्राइव को पावर देना है। और ऑलरेडी मैं स्टार्टर ड्राइव इसमें लगा चुका हूँ। तो हार्ड ड्राइव को पावर देना है। तो हार्ड ड्राइव को पावर देने के लिए मैं इसका यूज कर लेता हूँ एक। तो हार्ड ड्राइव को पावर मैं दे रहा हूँ। और एक साटा निकाल लिया। तो स्टार्टर ड्राइव को आप लोग को मदरबोर्ड में फिट करना है। तो देख सकते हैं पोर्ट दिया हुआ SATA 1 SATA 2। तो आप जिसमें आप इसे फिट करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो मैं फिलहाल इसे फिट कर दे रहा हूँ SATA 3 में कुछ इस प्रकार से। और जो मैं SSD इंस्टॉलेशन करने वाला हूँ तो मैं SATA 1 में दूंगा इसका। तो देख सकते हैं मैं केबल ले लिया। तो SATA 1 में इसे फिट करने वाला हूँ इस प्रकार से। और मैं ये सिरे को SSD में जोड़ने वाला हूँ। तो ये रहा मेरा HP का, तो मैं इसे इसमें फिट करने वाला हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पर SATA ड्राइव के लिए पोर्ट दिया गया है और पावर के लिए है। तो इस प्रकार इसका यहाँ पर लगा देना है और यहाँ पर पावर देना है इसको। तो पावर देने के लिए और पावर पोर्ट SATA का SMPS का यहाँ पर लगा दिए। बिल्कुल अच्छी तरह से फिट हो चुका है। आप सिंपल सा इसे जहाँ भी फिट करना चाहते हैं कर सकते हैं, नहीं तो आराम से रख भी सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये सारा कनेक्शन हो गया। अब जो लास्ट कनेक्शन हुआ आप लोग को USB का जो आपका कैबिनेट है जिसमें आप लोग फिट किए वो आगे का ये 2 वायर है, इसको लगाना है इसका। तो ये देख सकते हैं ये USB है, एक ऑडियो का है। तो ऑडियो का ये रहा, USB का ये 2 पोर्ट रहा। तो इसको मदरबोर्ड में कहाँ पर फिट करना है? तो मदरबोर्ड में आप लोग को दिया हुआ रहता है, लिखा हुआ भी रहता है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर USB का है और यहाँ पर आप लोग का ऑडियो का है। तो आप लोग जहाँ पर भी आप लोग का मदरबोर्ड में लिखा हुआ रहे, आप भूल भी गए हो तो इसमें लिखा हुआ रहता है मदरबोर्ड में, आप चेक करके कर सकते हैं। तो मेरा यहाँ पर ऑडियो का है और यहाँ पर मैं सामने से इसको लगा लेता हूँ। तो मेरा USB का रहा। तो USB का मुझे पैनल मिल गया है। तो USB का मैं फर्स्ट लगा दूंगा। ये मैं ए वाला पैनल में USB को लगा ले रहा हूँ। ये मेरा USB इसमें लग गया और मुझे ऑडियो वाला लगाना है। तो ऑडियो वाला मेरा यहाँ रहा। तो ऑडियो वाला मैं यहाँ पर लगा दूंगा। देख सकते हो वहाँ पर लिखा हुआ भी है ऑडियो। तो आप लोग को पिन देख कर लगाना है। पिन देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से रहता है पिन इसका। तो पिन को देख कर लगाना है, जिस प्रकार से कटिंग रहता है पिन में। तो कुछ इस प्रकार से, तो इसे मैं यहाँ पर लगा दूंगा। देख सकते हैं ये यहाँ पर फिट हो गया। तो आप लोगों को पैनल में लगाना है। तो पैनल के लिए देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है पैनल केबल को किस प्रकार आप लोग अटैच कर सकते हैं। ये सारा केबल है। तो ये आप लोग का रिसेटर है, टूल का है, HDD का है। तो इस प्रकार से इसका कनेक्शन कर सकते हैं आप लोग। तो देख सकते हैं आप लोग को मदरबोर्ड में यहाँ पर दिया गया है इसको किस प्रकार लगाना है। तो मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ। तो कुछ इस प्रकार से आप लोग को लगाना है। देख सकते हैं यहाँ पर मैं यहाँ पर
तो देख सकते हैं मेरा पीसी बिल्कुल ओके हो चुका है। मैं सारा इसमें कंपोनेंट फिट कर चुका हूँ, इस प्रकार से देख सकते हैं। तो बिल्कुल ओके हो चुका है। अब इसे मुझे फॉर्मेटिंग करना होगा, तो चलिए मैं अपना SSD को फॉर्मेटिंग कर देता हूँ। और वो टेबल पेन ड्राइव मैं क्रिएट कर लिया हूँ और इसे फॉर्मेटिंग कर अपना ऑपरेटिंग इस पर कर दूंगा और ये वर्क में इसे मैं लेने के लिए रेडी कर दूंगा। तो इस प्रकार से आप अपना पीसी को असेंबल कर सकते हैं खुद घर पर, कोई दिक्कत की बात नहीं, बिल्कुल इजी रूप से आपको हो जाएगा। अगर आप कहीं जाते हैं करवाने तो असेंबल तो आप लोग को चार्ज करता है असेंबल करने का। अगर आपके पास बूटेबल पेन ड्राइव है तो बिल्कुल इजी रूप से आप अपने खुद घर पर कंपोनेंट पूरा जो पीसी का लेकर खुद असेंबल कर सकते हैं अपने पास। इसे करना काफ़ी इजी है। तो मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि आगे से जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप लोग को देखने को हमेशा मिलता रहे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आगे से जो भी वीडियो डालूं आप लोग हमेशा देखते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।